السلام علیکم، میرا نام ایتھر اور جو میری آج کی ویڈیو ہے وہ سنڈے مارکیٹ کے حوالے سے ہے۔ آج ہم سنڈے مارکیٹ میں موجود ہیں اور آج کی جو ہے کنڈیشن مارکیٹ کی یہ کہ ابھی تک جو ہے وہ مارکیٹ پراپر وے میں لگی ہے، کوئی ڈسٹربنس نہیں ہے۔ اور چلتے ہیں ویڈیو کیپچر کرتے ہیں۔ ہر فارمیٹ کی طرح ہمارا ایک فارمیٹ ہے کہ مارکیٹ میں جو سب سے زیادہ بکنے والی چیز ہوتی ہے اس کی ہم آپ کو ریٹ دیتے ہیں، لوکل مارکیٹ میں جو سب سے زیادہ بک رہا ہوتا ہے اس کے، اور جو مارکیٹ میں جال والے جو پرچیز کر رہے ہوتے ہیں وہ، اور مارکیٹ میں سب سے زیادہ کون سے برڈز ہوتے ہیں اور کون سے برڈ جو ہیں وہ مارکیٹ سے شارٹ ہوتے ہیں، ان سب چیزوں کے اوپر ہم آپ کو آخر میں ریویو دیں گے کہ مارکیٹ کے اندر کیا چلا، کیسی مارکیٹ رہی۔ تو چلتے ہیں مارکیٹ اور ویڈیو کیپچر کرتے ہیں۔ اوکے جی، یہ ٹی سی بی بلڈر پیئر ہیں دوست، کیا پرائز ہے؟ 4000 روپے پر پیئر۔ اوکے، یہ کس اسٹریٹ میں؟ ریڈائز کی فیمیل ہے اور ٹی سی بی ہے اور فیمیل جو ہے وہ ریڈائز میں۔ ٹی سی بی پائٹ کیا ریٹ بولے سر؟ اس کے 700 روپے سر، اس کے 800 بول رہا ہوں سر، اس کے 600 روپے سر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا عظیم خرید سے ہیں؟ کیا لائے میں سر؟ ایگزیبیشن ہے، ایگزیبیشن کے پٹھے ہیں کچھ لوگوں کے بیچ، اور یہ بڑے ایگزیبیشن لائے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ پٹھے لوکل بریڈ کے؟ یہ امپورٹیڈ بریڈ کے پٹھے ہیں، پٹھے تو لوکل ہی کے لائیں گے۔ نہیں مطلب پاکستان کی بریڈ ہے یہ؟ نہیں، باہر سے آئے ہوئے ہیں۔ کیا پرائز چلے ہوگر اس کے کنگ ایگزیبیشن کے؟ یہ ایگزیبیشن کے اگر بڑا پیئر لیں گے تو 1200 روپے تک کا چل رہا ہے ویسے فی الحال، لیکن میں پٹھے آپ کو 3500 روپے دانے کے حساب سے دے رہا ہوں پر پیس۔ 3500۔ اوکے، اس کے علاوہ آپ کے پاس یہ ریڈائز کی سیٹ ہے؟ جی، یہ ریڈائز کی سیٹ ہے، ایگزیبیشن ریڈائز فیمیل کے ساتھ، بڑے سائز میں ہی ہے۔ جی جی، کیا پرائز ہے ان کی؟ پھر فائنل 10000 میں دے دوں گا۔ 10000 فائنل ہے اس کے۔ اوکے، اور یہ بڑے والے دکھائیے، یہ کنگ سائز ہے کافی۔ اس کی کیا پرائز ہے؟ یہ جو گرین پیئر ہے یہ وہ فیمیل، ہم نے بیٹھی ہوئی 18000 روپے کا، وہ فیمیل 10000 روپے کے اکیلی ہے، اور یہ ٹی سی بی کا مل 14000۔ ٹی سی بی کا یہ والا سینل کلر؟ جی جی، کافی بڑے سائز میں ماشاء اللہ۔ تو یہ جو سامنے بیٹھی ہوئی وائٹ وائٹ کریم، جی جی، یہ کیا فیمیل ہے؟ اچھا، لیسونگ ہے یہ؟ نہیں، لیسونگ نہیں ہے، ریسیونگ پوائنٹ میں ہے۔ اوکے، ایک منٹ، تھوڑا سا اس کے اوپر جی کا صحیح سے نظر نہیں آ رہی ہے، اور دھوپ پڑ رہی ہے شرٹ کی وجہ سے صحیح نظر نہیں آ رہا۔ ٹی سی بی نارمل سائز تو میں بتا گیا، نارمل سائز کی تو کچرا پرائز ہے، لیکن جو آیا تھا ٹی سی بی ایک بہت اس سے آیا تھا، اس کے بعد اس کے پرائز ایک دم سے ڈکلائن پہ گئے، تھوڑے ڈاؤن ہوئے ہیں، ڈاؤن ہوئے اس کے ٹی سی بی کے نارمل نارمل سائز میں۔ سر، ٹی سی بی ایگزیبیشن آ رہا ہے؟ ٹی سی بی ایگزیبیشن آ رہا ہے، 30000 روپے تک کا ہے۔ 30000 ابھی مارکیٹ میں آیا نہیں ہے؟ نہیں نہیں، مارکیٹ مل جائے گا۔ نہیں، ابھی اس مارکیٹ میں نظر نہیں آیا۔ ہاں، اس مارکیٹ میں کم دکھتا ہے، لیکن فارم بڑے فارم ہاؤس پہ مل جائے گا، کیونکہ یہ ایک نیو میوٹیشن آتی ہے تو کم لوگوں کے پاس ہوتی ہے، اس کی پرائز زیادہ ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ جی جی پرائز کم ہوتے ہیں جب لوکل آئے تھے۔ ابھی جو نیکسٹ آنے والی میوٹیشن ہے وہ ٹی سی بی ہوگرو میں، اور ٹی سی بی ایکٹنگ ہے، ٹی سی بی ہوگو، ٹی سی ایگزیبیشن، ایگزیبیشن کی دو میوٹیشن آنے والے دنوں کی۔ ٹھیک ہے یار، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ فورم خیریت سے ہے؟ ٹھیک، اللہ کا شکر، ماشاء اللہ سے۔ آج تو آپ نے ہوگرو میں پل بھر دیا ہے ہر جگہ پر۔ جی، وائٹ میں بھی ہیں؟ وائٹ میں بھی ہیں اور یلو فیز میں بھی ہیں، بہت آؤٹ کلاس، یلو ڈی ایف، ریڈ آئس میں بھی ہیں۔ آج ساری میٹیشن ہیں تقریباً، بجری کے علاوہ، بجری کے اندر بھی ہیں، بجری میں وائلٹ کلر بھی ہیں، وائلٹ بھی ہے اور یلو فیز بھی ہے، یلو فیز بھی ہے۔ اچھا، یہ ہے پٹھے سارے؟ سارے پٹھا ہے، فریش۔ یہ لوکل بریڈ کیا ہے یہ؟ سب لوکل ہے یہ، بہت آؤٹ کلاس بریڈ ہے یار، کلر میں بھی ہے اس میں، اور ایگزیبیشن اسٹارٹ کرتے ہیں اس سے، پائٹ میں ہے، اس کی کیا ریٹ ہے فروم؟ یہ پائٹ میں آپ دونوں میں سے کوئی سا بھی لیں گے یا آپ کو 8000 روپے پیئر پڑے گا۔ یہ پیئر بڑا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اچھا، اس کی ایج کتنی ہے ابھی؟ یہ ابھی 3 مہینے کے ہیں، 3 مہینے کے ہیں۔ اچھے، یہ سائز، یہ سائز، یہ زیادہ زیادہ تو بہت اچھا سائز ہے۔ اچھا، ایک بات میں آپ دوستوں سے شیئر کروں کہ ٹھوکروں میں جو ہے وہ کامن بجری سے بھی سائز میں چھوٹا ہوتا ہے، کیونکہ جو اس کی پاور جو لگ رہی ہوتی ہے وہ ونگس کے اندر چلی جاتی ہے، چپ فلاور کے اندر، اس لیے اس کا سائز جو ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے، نارملی سائز چھوٹا ہوتا ہے، لیکن اب ورکنگ اچھی ہو رہی ہے، کام اچھا ہو رہا ہے، تو لوکل بریڈ کا سائز بڑا آ رہا ہے۔
खुरम ऐसी है जी जी। शुरू में जो साइज होगा बहुत छोटा है, बहुत दबाव आ रहा था, बहुत दबाव आ रहा था। अब ये जो साइज आया माशाल्लाह से आपको नजर आ रहा होगा, तकरीबन मैक्सिमम पैर का जो है वो साइज बड़ा है, पट्टे हैं अलग, वो अब ये साइज और गेन करेंगे। खुरम ऐसी है जी जी जी। और इनके प्राइस ये वाला 7,000 रुपये, कोई सा भी ले, कोई सा भी ले। अच्छा, और यहाँ पर है आपके पास येलो में, येलो में इनकी क्या प्राइस है? येलो जो है वो 12,000 रुपये है, लड़ाई जो है वो 14,000 रुपये भी आ रही है। और यहाँ पर आए थे हम लोग एग्जीबिशन, एग्जीबिशन 12,000-14,000 रुपये पियर है। जी यार एक बार बताओ कि इंपोर्ट हो रहा है माल, इंपोर्ट कम हो गया, फर्क पड़ा है? जा रहा है, एग्जीबिशन जो है शॉर्ट हो रहा है, मार्केट में है नहीं, मिल बहुत बहुत मुश्किल से मिल रहा है। और बाहर से माल आ रहा है, आ रहा है, बहुत महंगा आ रहा है, वो शायद एनओसी और डॉलर का भी का इशू आया है, रेट नहीं, बाहर जो पाबंदियाँ लगी हैं उससे भी बहुत फर्क पड़ा है, फर्क पड़ता है। अब ये देखिए सबसे अच्छे बर्ड्स हैं ये 25,000 रुपये। असल में यह कैमरे लाइट पड़ रही है, नज़र नहीं आ रहे सही। ये बड़े साइज में अच्छा माल जो है वो बहुत ज़्यादा फ्रेश है माशाल्लाह से, बहुत अच्छा माल है। फ्लावर भी तकरीबन मैक्सिमम के सही हैं, किसी के कुछ के होंगे वो। ये पीस बहुत साफ और बहुत अच्छे लग रहे हैं, ये खूबसूरत लग रहे हैं खूबसूरती के हिसाब से। येलो फेज है ना तो खिलते रहे हैं थोड़े, कलर ब्रेकिंग जो है इसकी वो बहुत अच्छी है। अच्छा पूरम इसमें क्या प्राइस के हैं? ये 12,000 रुपये की है, इसमें जो पट्टे हैं वो 8,000 रुपये है। किंग है? किंग है आपके पास? किंग किंग नहीं है। वैसे मार्केट में किंग चल रहा है? किंग होता है, हम ज़्यादा उस पर तवज्जो नहीं दे, हमारा काम जो एग्जीबिशन पे एग्जीबिशन रखते हैं टोटल। ठीक है यार खुरम बहुत बहुत शुक्रिया, जिन दोस्तों को चाहिए वो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ओके खुरम घर में तो इसके अलावा माल काफ़ी सारा होगा? जी जी बहुत सारा माल, बहुत सारा माल है, जिन दोस्तों को चाहिए वो इसके अलावा भी माल आपको मिल जाएगा एग्जीबिशन के अंदर स्पेशली। TCB ये जो है होगो, मतलब मेरे ख्याल से यहीं ज़्यादा है जी, होगो भी है एग्जीबिशन भी, इसके अलावा उतर रहा है आज, आजकल में उतर गया है इंशाल्लाह। जिन दोस्तों को चाहिए वो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। दोस्त ये रेडाइस है ब्लैक है? ये रेडाइस है पर्सनल। ओके, और ये ऑलिव ब्लैक मार्क्स में, इसके क्या प्राइस है? इसके 1500। फीमेल है? मेल है। मेल है, रेडी है ये सारे? और ये इसके क्या प्राइस बोल रहे हैं रेडाइस के? रेडाइस के 3500 रुपये, रेडी हैं सब ये। ओके, और ये वॉलेट है? ये वॉलेट है। इसी का प्राइस है? ये 2200 रुपये। 2200, थोड़ा सा ये फिनिशिंग में थोड़ा सा इसमें मुझे नहीं आता, आपको नहीं पता, चलें ओके सॉरी। दोस्त TCB कॉमन साइज क्या प्राइस बोल रहे हैं? 3500। 3500। और ये जो है पट्टे हैं? ये इनकी क्या प्राइस है दोस्त? 1500 रुपये। 1500, असल में ये साइज़ में थोड़े छोटे हैं, ये रेडी टू ब्रीड पेयर है ये। दोनों मेल है यार? मेल फीमेल जोड़ा है, मुझे मेल लग रहे थे बहरहाल। और ये TCB है, लोकल पट्टे हैं घर में निकले हुए? ये घर के निकले। अस्सलाम वालेकुम, खैर क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह करम। और अतर भाई क्या लाए हैं? मोटेशन है इसमें मुख्तलिफ, ऑरेंज है, ब्लैक ब्रेस्टेड है, क्रिस्टेड है, ऑरेंज ब्रेस्टेड क्रिस्टेड है जी। बोलो प्राइस। प्राइस इसमें 3000-5000 तक के, हाँ तकरीबन पेयर है इसमें। नीचे कॉमन फिंच है, वाइट चेक ब्लैक चेक, साइज बड़े साइज जी, पट्टे हैं। ठीक है, ये वाइट में ब्लैक ब्रेस्टेड है। अच्छा, आप नाम और वो बता दीजिए, प्राइस और नाम। ब्लैक ब्रेस्टेड क्रिस्टेड है, वाइट में ये 6000 रुपये का जोड़ा। ये कॉमन फिंच है, ये भी कॉमन है, ये इसाबेल का पेयर है। प्राइस 2000 रुपये। ये 4000 का पेयर है, एग्जीबिशन का है, बड़े वाइट, हाँ वाइट में, ये कॉमन है, ये कॉमन है, ये ब्लैक ब्रेस्टेड का पेयर है। साइज नॉर्मल मीडियम में है। प्राइस 4000।
और एक ये गोल्डन में पेयर है बड़े साइज का, पट्ठों में निकला हुआ है मेरे पास। प्राइस इसके ये 4000 का। और एक ये वाइट चेक है, कॉमन है जी, 600। साइज की वैसे जो है प्राइस थोड़े से ज़्यादा है लोग जी जी ठीक है। ओके लो असल में साइज अच्छे हैं तो इससे प्राइस थोड़े से। तारी कौन सी है? ये बैंगलाइज पिंच है, अभी बाई किए भाई ने। क्या रेट? ये 6000 रुपये के लिए दो पेयर। ओके ताहिर, बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता कि फिंचेस के अंदर भी एग्जीबिशन साइज़ है। ये जो है वो कॉमन फिंचेस से बड़ी साइज़ होती है, काफ़ी बड़ा साइज़ होता है इसका। ताहिर जी फरमा, इसकी क्या प्राइस है? ये एग्जीबिशन साइज़ है, फिंचेस में बड़ा साइज़ है। और ये दूसरी है, इनके क्या प्राइस है? ये 5000 का पेयर है। कौन सा है ये वाले? ये एक ज़ेब्रा फिंच है किंग साइज में। और ये लेमन कलर में जो है ये कौन सा? ये ब्लैक ब्रेस्टेड का मेल है। ये लेमन कलर जो है ये गोल्डन फिंच है लोटिनो में। लोटिनो में। और ये ग्रीन शेड में जो है? ये ग्रीन वाली है, कॉमन गोल्डन है। ओके। और ये जो वाइट में जो है एग्जीबिशन साइज जी, ये मेल है। मेल इसकी प्राइस ये 2000 का। और ये भी किंग है, ये 3000 के हैं, यानी दो मेल 3000 के। और ये एग्जीबिशन के लोकल पत्थर ले रहे हैं, ये चिल्ड्रन के अंदर एग्जीबिशन है जी जी। क्योंकि ठीक बोलो ये एग्जीबिशन साइज जी जी 2500 रुपये का जोड़ा है। 2500 का जोड़ा है। और इसी हिसाब से ये है, ये भी 2500 है। और ये एग्जीबिशन साइज मेल है तीनों आई थिंक जी। ये सेल आउट हो चुके हैं। कितने के हुए ये? 4500 रुपये टू पीस के हिसाब से हुए, यानी तीनों की पेमेंट आई है। एक बड़ा साइज का मेल है इसमें, 7000 रुपये के हुए हैं। सही सही है सारे तो जी। अच्छा फ्रिंचेस पर अभी एग्जीबिशन के ऊपर काम हो रहा है ना? फ्रिंचेस पर भी कॉमन के रेट तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गए। चलिए जनाब क्या प्राइस बोला यार पिक्चर के? 1300 रुपये। पूरा पियर होगा नरमादी? नरमादी कन्फर्म होगा। तैयार पट्टे? ये 2700 मांग रहे हैं मटकियाँ वगैरह। इन्होंने सेलेक्ट करना शुरू कर दी है, इसलिए मैंने कुछ पीसेस के निशान भी मारे हुए मार्कर से ब्लैक पे। इन्होंने बड़े पट्टे हैं जी, बिल्कुल तैयार पट्टे हो रहे हैं ये। और प्रिंट में माशाल्लाह से काफ़ी सारी म्यूटेशन जाती है। हाँ, इसमें सारी म्यूटेशन मिक्स हैं, ब्रेस्टेड भी है, डबल भी है, ट्रिपल भी है, इसमें सब मिक्स पड़े हुए हैं। अभी जो ऑरेंज ब्लैक ब्रेस्टेड है ये 2500 रुपये मांग रहे हैं। ये मेल बैठा हुआ है, ये तो बड़े साइज में जी। फीमेल वो सामने बैठी है, ब्लैक डबल ट्रिपल के पीछे जी सामने। और ये डबल का बैठा हुआ है, ये भी 2500 रुपये पेयर है। इसके अलावा ये इंग्लिश में बैठा हुआ है, इंग्लिश ब्रेस्ट ये आ गया, ये आ गया सामने। ये 2200 रुपये पेयर है। डब है आपके पास? जी डब के मार्केट में बहुत शॉर्ट है यार। हाँ अभी ब्रीडिंग सीजन है, इसलिए लोग ला नहीं रहे हैं डब। अभी जरा इनका सीजन ऑफ होगा तो फिर ब्रीड आने शुरू हो जाएगी। अभी माशाल्लाह मेरे पट्टे निकले हुए, 4 लाए थे, 2 जा चुके हैं, 2 बचे हैं। ये क्या प्राइस है? 800 रुपये पट्टों के जी। 800 रुपये वाइट टेल। ओके। और एक बजरी है आपके पास? बजरी में सब मिक्स है, अंडर साइज है ये। एक अंडर साइज की मॉडल बहुत अच्छी है जी, पेयर पड़े हुए हैं इसमें। ये आगे मेल भी टी सी भी स्प्लिट निकला हुआ है मेल इसका। इसी का मेल है ये? टी सी का ऑरिजिनल नहीं है, स्प्लिट है ये। मादी का साइज बहुत अच्छा है, ये अंडर साइज के पीस है। एक रेमबो का मेल पड़ा हुआ है इसमें। इसी के प्राइस बोले? रेमबो के मेल के 800 रुपये। ये भी तैयार घर से निकला हुआ पीस है, अभी फर्स्ट वीक पे जाएगा ये। ओके। और ये प्रिंचेस के अंदर है ये एग्जीबिशन? ये एग्जीबिशन जेब्रा इसके 5500 रुपये। 5500 रुपये। और ये? ये ऑरेंज इसके भी 5500 रुपये। ये ऑरेंज में कौन से कलर? वाइट सी एफ डब्ल्यू ऑरेंज में वाइट, अच्छे साइज में जी। इसका 7000 रुपये पेयर बना। और सबसे आउट क्लास मार्केट का इस वक्त का ये? हाँ ये ग्रे चेक है जी, ये 8500 रुपये पे बड़े साइज में। बड़े साइज में और एग्जीबिशन अच्छा, ये सारे जो है वो बड़े साइज में है। सब बड़े साइज में, सारी म्यूटेशंस हैं, म्यूटेशंस हैं ये सारी। ओके। और यहाँ पर क्या है? ये एक लेडी गोल्डन पड़ा हुआ है मेल, और 2 पट्टे पड़े हुए हैं। एक गेरा पट्टा और एक लास्ट में
7000। और ये लेडी गोल्ड जो ये बड़ा मेल है, मेल है इसका 3500। और बकाया है कॉमन यही मटेरियल है, डबल ब्लैक ऑरेंज ब्लैक ब्रिस्कट है। ठीक है यार, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्त ये पट्टे जवान है, जवान रेडी हो गए। ओके, क्या प्राइस बोले इसके? 17000। फर्स्ट ब्रीड के लिए रेडी हैं ये? फर्स्ट ब्रीड के लिए रेडी हैं। 9 महीने के होंगे? तकरीबन 6 महीने के हैं। 6 महीने के, तो फिर ये 10-12 महीने में जाके ब्रीड करते हैं? नहीं, 6-7 महीने में कर देते हैं। 8 महीने में तैयार हो जाते हैं। चले जनाब। दोस्त लेडी गोल्ड? लेडी गोल्ड 7500 रुपये। अच्छा, इसमें मेल और फीमेल की क्या पहचान है इसमें? ये लाइट जो कलर है इसमें वो लाइट कलर है ना, मादी है इसमें। अच्छा, जो हेड का जी, हेड पर जो डार्क कलर है ना, मतलब जो रेड कलर में है वो फीमेल है जी, और मेल है जी, और जो ब्लैक में है वो फीमेल है जी। ओके, 3 मेल हैं 3 फीमेल हैं, तो जिनका रेड हेड है वो मेल है और जिसका ब्लैक है वो फीमेल है। लाइट कलर और डार्क कलर का फर्क होता है। अच्छा, ये हेड का कलर का नहीं होता? हेड पर ये डार्क होगा ना, ये कलर, ये देखें ये लाइट कलर है, ये लाइट कलर है जी। सर मैं भी यही बोल रहा हूँ आपको ना। ओके, बहुत अच्छा। और इसके अलावा ये क्या है? रम। इसके क्या प्राइस है जी? इसके क्या प्राइस है? 15000। ओके, ये ब्रीडर है ये जी? जी जी, ब्रीडर है। और ये आपके पास एक, इसकी क्या प्राइस बोल रहे हैं आप? इसके 10000 रुपये। एग्जीबिशन, ये ब्रीडर पेयर है, ब्रीड करा हुआ ब्रीड करा हुआ है ये। ये कॉकटेल भी आपके जी? कॉकटेल में कौन सा है दोस्त आपके पास? वी पाइट है, 7500 रुपये है। और ये वी पाइट है? ब्लैक वाले हैं, ब्लैक जो है वो है 4000 रुपये। ओके, इनो में रेडाइज है जी? जी, रेडाइज है। और ये वी पाइट है? इसी 5000 रुपये। 5000 रुपये पर पियर। दोस्त लोडिनो के क्या रेट बोले? प्यार है ये जी? प्यार है। क्या प्राइस बोले? 3500। ब्रीडर है जी? ब्रीडर है। थोड़ा हवा की वजह से हो रहा है। और ये आपके पास रिंग नेक का मेल है? बोलता है क्या? बोलता है मिट्ठू बेटा, बेटा बोलता है और बातें करता है। क्या रेट बोले इसके? 6000 रुपये। 6000। और ये क्या? ₹500 का ये, ₹600 का जी, रेडाइज में। क्या रेट बोले कॉकटेल के बेटा? क्या क्या प्राइस बोल रहे हो सर? कितने के बोल रहे हैं भाई इसके? सर ये 2500 रुपये का जोड़ा है ये वाला। और वो दिखाइएगा। और ये क्या है? स्ट्रीट मादी है। क्या प्राइस बोले इसके? ये 1000 रुपये की पाइन। इसकी एज कितनी है अभी? ये अभी 2 महीने की है। पट्टा है ना ये? जी जी, अभी बच्चा है, 2 महीने का। क्या प्राइस बोले इसके? इसके 1000 रुपये फाइनल। सर प्राइस क्या बोले इसके? 3500 रुपये। ब्रीडर पे आ रहे हैं? आपने निशान लगाए हुए मेल फीमेल पे? ब्रीडर नहीं किया हुआ है। आपने ब्रीड नहीं किया हुआ, पेयर बना हुआ है, आपने निशान लगाए हुए, इस वजह से मैं कह रहा था। ठीक है, इन्होंने हेड पे निशान लगाए हुए, पेयर बना हुआ। ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। क्या रेट बोले सर? 1000 रुपये। बड़ों का और पट्टों का? पट्टों के 800 रुपये। अच्छा, मार्केट में डब है ही नहीं आपके पास। और कॉकटेल के दोस्त क्या बोल रहे हैं? 2500 रुपये। और ये गिरे वाले? गिरे वाले तो 2500। वो 3000 रुपये वाले? 3000। ओके सर। ओके सर, ये लोडीरो पसराड़े के क्या प्राइस बोल रहे हैं? 3000। ब्लैक आई है? ब्लैक आई है। रेडी टू ब्रीड है या ब्रीडर है? ये ब्रीडर नहीं है इस वक्त, ब्रीड नहीं किया हुआ। और ये वाइट जो है ब्लैक आई में? ये ब्लैक आई में 5500। ये ऑफलाइन है? ये ऑफलाइन है। इसकी क्या प्राइस है? सिंगल पीस है ये? ये सिंगल पीस है, लेकिन इसके रेट जो है ना यहाँ पे अभी कन्फर्म नहीं होते, कोई 3 में बात कर पाता है, कोई 4 में बात कर पाता है। सर मैं ऑफलाइन के जो है वो क्योंकि फिक्स प्राइस फिक्स अभी तक नहीं है, लेकिन जिसने खरीदा था शुरू में आज से 2 साल पहले वो तो अलग बात, 10000 8000। ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया आप। दोस्त ये पट्टे हैं बड़े बड़े ये? प्राइस क्या बोले इसके? 3500 रुपये। 3500 रुपये प्यार। और ये 2500 रुपये।
دوست موفی کے ریٹ بولے پچیس بریڈر ہے ٹھیک ہے جناب موو بھی مارکیٹ میں بہت شارٹ ہے اوکے جی فائنلی بار بلو ہمیں نظر آ گئے مارکیٹ کے اندر بالکل سر ابھی اور بھی جو کچھ ہوگا سر مارکیٹ میں نظر آئے گا کیوں آؤٹ سائڈر کوئی باہر ہے ہی نہیں اصل میں بار بلو مارکیٹ میں نہیں ہے اس کلر میں جو آپ کے پاس جی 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 یہ فرسٹ ٹائم آئے میرا مارکیٹ میں فرسٹ ٹائم آئے اصل میں کوسٹلی ہونے کی وجہ سے نہیں آ رہے یہ لوکل بریڈ ہے یہ لوکل بریڈ ہے پٹھے ہیں سارے جی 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 ایوریج بولے دوست اس کے سر میں 12,000 پر پیس کہہ رہا ہوں پر پیس 24,000 پر پیس جی جی میل فیمیل ابھی کنفرم نہیں ہوگا میل فیمیل کنفرم نہیں ہوگا چلیں جی یہ نئی میٹیشن آنے والی جو مارکیٹ کی ہے وہ یہ ہے یہ بھائی لے کے آئے ہوئے جی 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 بالکل کتنے بیئر لگے ہوئے آپ کے پاس میرے پاس تقریباً 10 سے 15 سارے بریڈر ہیں تقریباً چلے جی آندھا کے بٹ دیں گے فیوچر آنے والا فیوچر جو ہے وہ ریئلی یہی بار بلو ہے سب سے بہتر کلر جو ہے وہ یہ والیٹ میں اس کی تھوڑی ڈیمانڈ زیادہ ہو جائے کلر بلیکنگ جو ہے وہ بالکل اچھی ہوتی ہے ایک پیس یہ رہا ہیڈ کلر بالکل الگ ہوتا ہے اس کا کلیئر ریڈ بار بلو ٹھیک ہے سر بہت بہت شکریہ اوکے یہ ایک بیئر ہے انڈر سائز کا 2500 روپئے اس کے بول رہے ہیں اس کی کیا پرائز ہے یہ اسٹریٹ فیمیل سنگل فیمیل اور اس کے جو میل ہے یہ والا ہاں بلو والا 1200 روپئے سنگل میل انڈر سائز میں میل ہے اور یہ 2500 بول رہے ہیں اس کے یہ گرین میل ہے اور یہ فیمیل ہے اوکے یہ مارکیٹ کے سب سے آؤٹ کلاس چیز جو ہے وہ ہاف سائڈر ہے ٹی سی بی ہاف سائڈ جو ہوتا ہے ایک سائڈ الگ کلر ہوتی ہے ایک سائڈ الگ ہوتی ہے یہ رہا آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ ٹی سی بی ہاف سائڈر ہے ون سائڈ اس کا الگ کلر ہے بلیک میں اور ایک براؤن سائڈ آؤٹ کلاس چیز ہے مارکیٹ کی یہ سب سے اچھی چیز جو ہے وہ مارکیٹ کی اچھی وہ یہ ہے اوکے دوست کتنے کا ہے یہ سنگل پیس سنگل پیس میل ہے فیمیل 5000 کی میل ہوتا تھا اور آؤٹ کلاس بلڈ لائن جو ہے وہ اسٹرانگ ہو جاتی اور یہ ٹی سی بی کے کامن پیئر کیا پرائز ہے اوکے اور یہ دو فیمیل ہیں آپ کے پاس یہ دو فیمیل ہیں کنگ کی ہیں کنگ ہے نہیں ایگزیبیشن کی فیمیل ہیں یہ اوکے اسی کے پرائز ہیں ان کے دونوں کے 5000 اور یہ ریمبو کا پیئر ہے ریمبو کون سا ہے یہ فیمیل پڑی ہوئی ہے ریمبو کی اور یہ آپ کے پاس گرین نیک کا میل پڑا ہوا ہے یہ ٹاکنگ کے لیے یہ ٹاکنگ کرتا ہے بیسی مٹھو بیٹ اور میاؤں کی آواز فی الحال نکالتا ہے بریڈ کے لیے اوکے یار بہت بہت شکریہ آپ کا دوست کیا ہے یہ فرحان یہ ٹی سی بی ہے ساڑھے پانچ ہزار کلر کی وجہ سے ریمبو کا میل ہے ہاں میل کا کلر اچھا ہے اور اس کے علاوہ یہ کیا آپ کے پاس انڈر سائز سارے کیا ڈالے اس کے بلو والے جوڑے کے مانگ رہا ہوں 2200 روپے اور بڑا پیار ہاں بڑا پیار ہے اور پٹو کے 1600 سارے انڈر سائز کے ہیں کنگ کے انڈر سائز اچھا انڈر سائز کیا ہوتا ہے بہت سارے لوگ بولتے ہیں انڈر سائز وہ ہوتا ہے جو کسی کے نیچے آئے وہ انڈر ہوتا ہے کنگ کا تو یہ کنگ انڈر سائز ہیں ایگزیبیشن انڈر سائز جو ہوتے ہیں وہ کنگ ہوتے ہیں صحیح بالکل بالکل کیا ریٹ بولے دوست اس کے 6000 روپئے 6000 روپئے بریڈر ہے جی نہیں تیار ہوا ہے ابھی پٹھو تیار ہے یہ ٹھیک ہے اصل میں موسم تھوڑا سا ایسا ہے تو یہ پر اس لیے بول رہے ہیں ہاں ایکٹیو پیئر اوکے شکریہ بہت بہت جی یہ کتنے کا دوست اس کو باہر نکلیں گے اندر چلے جائے گا یہ فوراً اوکے کتنے کا یہ کتنے کا 600 روپئے کا اور یہ والے 200 کا جوڑا ہے دو پیس جو اوکے جوڑا ہی
ओके okay, ये बच्चों वाला एक पेयर है, दो बच्चे हैं ना दोस्त, दो बच्चे हैं। क्या प्राइस है? 1300 एक ही पेयर है और उसमें भी बच्चे हैं। उसमें कितने? इसका नर दो बच्चा फेलो, फेलो का नर है, रेड है की मादर। और इसी का प्राइस है? इसके भी 1300। ओके ये बच्चों वाले पेयर हैं और ये जो है आपके पास 800 रुपये के कॉमन बजरी हैं और एक ये फेलो का दाना है और कॉमन। ओके जी मार्केट में जावा नज़र आ गई और दोस्त क्या रेट बोल रहे हैं? ये 1500 का प्यार है दोस्त। ब्रीडर है या फर्स्ट टाइम? ये फर्स्ट ब्रीड करेंगे, रेडी टू ब्रीड है ये, फर्स्ट टाइम के लिए रेडी है। 1500 रुपये पर प्यार। ओके इनका 3000 बोल रहे हैं और इनका 3500। ये ब्रीडर है क्या? ये ब्रीडर है, ये वाले जो ये ब्रीड कर चुके हैं आपके पास और ये अभी पट्टे तैयार हुए हैं, पट्टे तैयार पहली ब्रीड के लिए रेडी हुए हैं ये। इनके 3000 बोल रहे हैं आप और इनके 3500। ये क्या रेट अभी है नहीं मालूम। ओके दोस्त ये ब्रीडर प्यार है, सारे ब्रीडर प्यार है। क्या रेट बोल रहे हैं इसके? 4000। 4000 रुपये। और ये क्या है? लुटीनो पट्टे। हाँ ये लुटीनो पट्टा 1800 रुपये मांग रहा हूँ प्यार। अच्छे साफ सुथरे दाने कॉकटेल के। ओके व्यूअर्स, जैसे कि मैंने आप साहब को आपको दिखाया, ये दिखाने का मकसद ये था कि जितना भी माल है ये सारे जाल वाले थे, इसके अलावा और मजीद जाल वाले हैं काफ़ी सारे यहाँ पर ये होते हैं। सारा माल जो है ये पंजाब साइड का, बलूचिस्तान और केपी के, ये यहाँ के लिए जमा होता है, ये माल यहाँ से जाता है। आज जो मार्केट का हमेशा की इतना रिव्यूज आपको मार्केट में देते हैं कि कौन से बर्ड सबसे ज़्यादा सेल आउट हुए हैं और लोकल मार्केट में कौन से बर्ड नज़र आए और मार्केट में बर्ड्स कौन सा शॉर्ट था। तो आज की जो मार्केट अपडेट है वो ये है कि आज सुबह से मार्केट अच्छी लगी थी, अच्छा रहा, काफ़ी अच्छी सेल आउट हुई, जाल पे ज़्यादा रेट दिए। मार्केट में जो बर्ड्स आज गायब थे वो डब थी, डब मार्केट में नज़र नहीं आई, सिर्फ जाल वालों के पास नज़र आई। ओपन मार्केट में डब बिल्कुल नज़र नहीं आई, जावा जाल वालों के पास भी नज़र नहीं आई और ओपन मार्केट में भी जावा नज़र नहीं आई। उसके अलावा जो है जाल वालों के पास सबसे ज़्यादा जो थे आज वो लोटीन नज़र आता था और बजरी कॉकटेल, आज जाल वालों के पास ज़्यादा ऑर्डर थे, इसके रेट कम थे लेकिन ऑर्डर ज़्यादा थे, बजरी का ऑर्डर ज़्यादा था। ब्लू जालों ने लिए, डब बहुत ज़्यादा थे, फ्रेंचेस भी जो है वो ली हैं, फ्रेंचेस जो है वो भी जालों ने ली। आज सबसे ज़्यादा जो जालों के पास ऑर्डर है वो पिचर का और लोटीनो और कॉकटेल, ये तीन का जो है वो ऑर्डर ज़्यादा है। बजरी जो है वो हमेशा ऑर्डर होता है क्योंकि बजरी की रिक्वायर्ड जो है वो चारों सुबह में रहती है, लोकल इलाके के लिए भी परचेजिंग होती है। मैंने आपको दिखाया अभी, ये मैंने आपको 2 से 3 जाल वाले दिखाए, इसी तरह से तकरीबन जो है वो 10 से 12 जाल वाले जो होते हैं अलग अलग जगह पर खड़े होते हैं, उन सबका जो है वो माल जमा होता है। तो ओपन मार्केट ये जो जाल वाले के रेट ये चला, जाल वाले ने ये ऑर्डर किए लिए, जावा मुझे कहीं नज़र नहीं आई, ना लोकल मार्केट में नज़र आई ना जाल वाले के पास नज़र आई अभी तक खास।
डब थोड़ी जाल होने के बाद नज़र आई, ओपन मार्केट नज़र नहीं आई। और जो ओपन मार्केट में चला है वो ज़्यादातर जो काम हुआ है वो हगोरों के ऊपर हो रहा है, बिलू के ऊपर हो रहा है, बिलू वॉलेट के ऊपर लोग परचेज कर रहे हैं लेकिन मिल नहीं रहा। और सबसे ज़्यादा जो काम हुआ है वो ओपन मार्केट में एग्जीबिशन के ऊपर, किंग साइज में, बजरी में और क्रिस्टल वगैरह पर लोग थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। और लवट के अंदर जो है वो विलू के ऊपर, वॉलेट के ऊपर थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा है। और लुडिनो के पट्टे मार्केट में बहुत ज़्यादा थे और लोगों ने ख़रीदे भी। इस तरफ जो और जो है वो क्रीम कॉकटेल जो है वो अच्छा बिकने में हुआ, लोगों ने लिया जो है वो क्रीम कॉकटेल जो है, कॉकटेल के अंदर वो क्रीम लिया है। एल्बिनो थोड़ा सा इनो जो है वो कॉकटेल में लिया है। होगरों में के ऊपर काम चला, लोगों ने लिए होगरों में भी ज़्यादा नहीं, कम ब्रीडर भी, ऐसे में लोग इस वक्त जो है वो पट्टों के ऊपर थोड़ा ज़्यादा तोज्जो नहीं दे रहे, कोशिश करते हैं ब्रीडर ले लें लोग ना, मार्केट के अंदर से जो होता है ब्रीडर लेते हैं और फार्म से हमेशा जो है वो पट्टे लिए जाते हैं। तो इस वक्त का जो था मार्केट जो है वो बजरी के ऊपर काफ़ी काम रहा, बजरी से मुराद बजरी की एग्जीबिशन हो गया, होगरों के बजे वो लोकल मार्केट के अंदर काम हुआ है। बकाया लबर्ट्स के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा खास काम नहीं हो रहा, लबर्ट्स के अंदर ये कोई खास नज़र नहीं आया। लबर्ट्स के अंदर जो मेडिशन है एक्सपेंसिव मेडिशन लुडिनो पसनाटा मार्केट के अंदर नज़र आया, लोगों ने लिया। ये मार्केट का रिजल्ट था। उम्मीद है दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी, कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।